बारिश की बरसती बूंदों ने जब दस्तक दी दरवाजे पर, महसूस हुआ तुम आए, अंदाज तुम्हारे जैसा। हवा के हल्के झोंके ने जब आहट पाई खिड़की पर, महसूस हुआ तुम गुजरे हो, एहसास तुम्हारे जैसा। मैंने गिरती बूंदों को रोकना चाहा हाथों में, एक सरता फिर एहसास हुआ वो लम्स तुम्हारे जैसा। तन्हा में चला फिर बारिश में, तब एक झोंके ने साथ दिया। मैं समझा तुम हो साथ मेरे, वो साथ तुम्हारे जैसा। फिर रुक गई वो बारिश भी, रही ना बाकी आहट भी। मैं समझा तुम मुझे छोड़ गए, अंदाज तुम्हारे जैसा।